हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आशा करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो सुबह के 6 बजे हैं, तो काफ़ी अंधेरा होता है 6 बजे। तो मैं सुबह के नाश्ते में बना रही हूँ दूध के जमे। तो सबसे पहले जो है कढ़ाई मैंने गैस पे चढ़ा दी है और थोड़ा सा इसमें घी डाल दिया है। और अब ना जमे को भून लेंगे, जब तक ब्राउन ना हो जाए भूनते ही रहेंगे। और मैंने जो है गैस पर दूध चढ़ा दिया है। छान कर ही रखते हैं दूध को गर्म करने के लिए। और जब दूध में उबाल आ जाएगा तो हम ना इसमें जो जमे भुने हुए थे वो डाल देंगे। तो मैं जमे इसलिए बना रही हूँ, सबको नज़ला जुकाम खांसी हो रही है। तो बड़े बुजुर्ग जो वो कहते हैं कि दूध के जमे खाने से खांसी नज़ले में जो है बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। तो दूध पे जो है उबाल आ गया है और मैं दूध चलाती जा रही हूँ जो निकल ना जाए। तो अब मैं जो है इसमें जमे जो भुने हुए थे वो डाल दूँगी और फिर 10-15 मिनट में जो है जमे बनकर तैयार हो जाएंगे। और फिर जो है इसमें मीठा के लिए चीनी डाल दूँगी। हुई है यहाँ पर और पूर जला रखी है और चाय का भी साथ में मजा ले रहे हैं। पूरी ठंड हो रही है। हाँ। पापा को तेरे ज्यादा ठंड लग रही है, रजाई में लौट रहे। तो काफ़ी ज़्यादा ठंड हो रही है। दोपहर के 2 बजे हैं। सबको मैंने जो है चाय पिला दिया। इसके पापा की जो है तबीयत ख़राब हो रही है, तबीयत रजाई में लौट रहे हैं। और शाम के 4 बजे हैं। तो यहाँ पे जो है मैं खेत में आई हुई थी, साथ में मेरे दोनों बच्चे आए हुए थे। और ये जो हैं यहाँ सूखे हुए बाजरे पड़े थे, इस पर कूद रहे हैं। मैं मना भी कर रही थी लेकिन मान नहीं रहे थे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। कमेंट करके बताइए वीडियो अच्छी बना रही हूँ या नहीं।